हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल डीजल बक्स। आज हमारे पास दोस्तों आई है टोयोटा की इनोवा। इसमें दिक्कत ये हो रही है दोस्तों कि गाड़ी जो है वो स्टार्ट करते ही आइडलिंग कंडीशन पे इंजन जो है इसका वाइब्रेट कर रहा है। मैं आपको दिखाता हूँ, वाइब्रेट कर रहा है इंजन और गाड़ी में पिकअप भी नहीं है। ऐसा फील होता है, मैं आपको गियर नॉब भी इसका दिखाऊंगा स्टार्ट करके कि ऐसा फील होगा कि गियर नॉब भी वाइब्रेट कर रहा है थोड़ा ज़्यादा ही। तो चलिए देखते हैं इसको स्कैन करके कि हमें क्या फॉल्ट कोड मिलता है गाड़ी में, और फिर उस पर हम लोग करेंगे काम और आपको दिखाते हैं। तो सबसे पहले जाएंगे हम लोग 16 पिन पे। तो गाड़ी जो है इस पर हम ओके करेंगे। इसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि क्या प्रोसेस आपको करना है। यह हमारा कम्युनिकेटिंग हो रहा है अभी। तो आज हम इस वीडियो में यूज़ करने वाले हैं ये स्कैन प्लस का स्कैनर है। आपको इससे रिलेटेड वीडियो जो है वो मेरे चैनल पे मिल जाएगी, या फिर लिंक जो है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाके चेक कर सकते हैं। तो ये आप देख सकते हो, हम जो है हेल्थ रिपोर्ट पे क्लिक करते हैं ताकि हमारा सारा सिस्टम जो है वो स्कैन हो जाए और हमें प्रॉपर पता चल जाए। तो ये आप देख सकते हो, इंजन में भी DTC है इसमें, और भी काफ़ी कुछ है। मैं आपको टोटल दिखाता हूँ कि क्या प्रॉब्लम आ रही है। इसमें ये हेल्थ रिपोर्ट स्कैन करने में आपको थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लगेगा, बट इसमें यही अच्छी बात है कि आपका सारा सिस्टम जो है वो एक बार में स्कैन हो जाएगा। आपको बारी बारी पर सिस्टम को स्कैन करना नहीं पड़ेगा। तो ये आप देख सकते हो, ये हमारा 100% होने ही वाला है। और मैं आपको दिखाता हूँ कि इसमें फॉल्ट कोड जो है वो हमें क्या मिल रहा है। तो ये आप देखो, इसमें फॉल्ट कोड जो है वो आ रहा है कि सिलेंडर नंबर 3 का इंजेक्टर जो है वो ओपन सर्किट दिखा रहा है। बाकी रफ आइडलिंग का भी कोड है और कुछ कोड हिस्ट्री में भी है। तो एक बार हम जो है ये जितने भी कोड आ रहे हैं इसको हम क्लियर कर लेते हैं, और उसके बाद देखते हैं, दोबारा गाड़ी को हम स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि कुछ फॉल्ट कोड इसमें आ रहा है या फिर नहीं आ रहा। तो ये आप देख सकते हो, हमारा फॉल्ट कोड जो है क्लियर हो गया सारा कुछ में। अब नो फॉल्ट कोड आ रहा है इसमें। ये आप देखो, सब में नो फॉल्ट कोड जो है उसमें हो गया। तो अब हम करते हैं गाड़ी को स्टार्ट और दोबारा से इसको स्कैन करते हैं और दिखाते हैं आपको कि कुछ फॉल्ट कोड आता है या फिर नहीं आता। तो अभी आप देखो, माल फंक्शन की लाइट जो पहले आ रही थी वो चली गई है। हम गाड़ी को स्टार्ट करते हैं। ये गाड़ी हमारी स्टार्ट हो गई और आप देख सकते हो इसमें लाइट जो है दोबारा से आ गई। तो दोबारा हम देखते हैं कि क्या फॉल्ट कोड आ रहा है। और ये आप देखो, गियर नॉब इसका आइडलिंग कंडीशन पे ही कैसे वाइब्रेट कर रहा है। तो हम देखते हैं कि इसमें फॉल्ट कोड जो है दोबारा क्या जनरेट हो रहे हैं। ये हम जाएंगे रीड फॉल्ट कोड पे। ये आप देखो, अभी भी इसमें सेम कोड आ रहा है कि इंजेक्टर नंबर 3 जो है वो ओपन सर्किट है और रफ आइडलिंग आ रहा है। ये आप देख सकते हो, गियर नॉब से ही समझ सकते हो कि गाड़ी में जो है वो नॉकिंग की दिक्कत है और गाड़ी में पिकअप भी नहीं है इसमें। ये अगर मैं इसको रेस भी करता हूँ तो आप देख सकते हो गियर नॉब जो है वो कितना हिलता है इसका। तो गाड़ी में पिकअप भी इस वजह से नहीं हो रही है और नॉकिंग भी कर रही है, क्योंकि 3 सिलेंडर में गाड़ी चल रही है। ये आप देखो, मैं बाहर से भी आपको दिखाता हूँ, इंजन आपको दिख रहा होगा कि वाइब्रेट कर रहा है। तो प्रॉब्लम हमें कहाँ मिली मैं आपको दिखाता हूँ। ये आप देखो, प्रॉब्लम जो है वो इसके इंजेक्टर के कपलर में मिली। चूहे ने जो है इसके इंजेक्टर की वायर जो है वो काट दी थी। मैं आपको जूम करके दिखाता हूँ कि ये आप देखो, ये जो वायर है ये कपलर से कटी हुई मिली हमें। तो चलिए जल्दी से जो है इस वायर को हम लोग जोड़ लेते हैं और फिर देखते हैं कि दोबारा ये ओपन सर्किट का कोड आता है या फिर नहीं आता है, क्या हमारी प्रॉब्लम सॉल्व होती है या फिर नहीं होती है। तो ये आप देख सकते हो, हमने इसमें 2 वायर निकाल लिए हैं सोल्डरिंग करके। तो कपलर जो है वो हम लगा लेते हैं और फिर आपको चेक कराते हैं। तो कपलर हमने लगा दिया है और गाड़ी अभी हमारी स्टार्ट कंडीशन पे है। मैं आपको दिखा देता हूँ, ये आप देखो, बट इसमें लाइट जो है वो अभी भी आ रही है। अब आप गियर नॉब देख सकते हो, गियर नॉब अभी हमारा वाइब्रेट नहीं कर रहा है, बट फिर भी लाइट आ रही है। तो मैं आपको फॉल्ट कोड चेक करा देता हूँ कि फॉल्ट कोड इसमें क्या आ रहा है। ये दोबारा से हमारा कम्युनिकेट हो रहा है। ये आप देख सकते हो, अभी भी इसमें कम्युनिकेट हो रहा है। गाड़ी में अभी भी जो है वो लाइट आ रही है। हो सकता है कहीं और से भी वायर कट हमें मिले, तो हम दोबारा इसमें फॉल्ट कोड चेक कर लेते हैं। ये हम जाएंगे रीड फॉल्ट कोड पे। ये आप देखो, अभी भी जो है फॉल्ट कोड इसमें आ रहा है। तो एक बार हम इसको क्लियर कर लेते हैं और फिर चेक करते हैं। ये हमने इसको क्लियर कर दिया। अब देख सकते हो, अब जो है इसमें लाइट भी नहीं आ रही है और नो ट्रबल कोड आ रहा है। तो गाड़ी जो है वो अब हमारी प्रॉपर ओके हो गई है।
ये आप देखो अब ये प्रॉपर रेस भी हो रही है और इसका आप गियर नॉब भी देख सकते हो जो कि वाइब्रेट नहीं कर रहा है। पहले जो है आइडलिंग कंडीशन पे वाइब्रेट कर रहा था और रेस करने पे तो ज़्यादा ही कर रहा था। तो अब जो है ये गाड़ी जो है यानी कि हमारी अब 4 सिलेंडर पे चल रही है, यानी कि एक वायर चूहे ने काट दी थी जिस वजह से इसमें नॉकिंग और पिकअप ड्रॉप की समस्या थी। ये आप देख सकते हो हमने वायर जो है प्रॉपर इसमें जोड़ दिया है। अब इसकी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो गई है हमारी। अब गाड़ी बिल्कुल ओके हो गई है। मैं आपको इसको दोबारा से बंद करके स्टार्ट करके भी दिखा देता हूँ कि अब जो है इसमें लाइट जो है वो नहीं आ रही है। अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही हो दोस्तों तो इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और ऐसी और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आप हमें इंस्टाग्राम और फेसबुक पे भी फॉलो कर सकते हैं। ये आप देख सकते हो अब हमारी गाड़ी प्रॉपर ओके हो गई है, स्टार्ट भी हो गई है और इसमें अब कोई फॉल्ट कोड भी जो है वो नहीं आ रहा। तो थैंक यू दोस्तों ये वीडियो देखने के लिए।